हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ बच्चों को खांसी सर्दी होने पर क्या करें। मौसम बार बार बदल रहा है, ऐसे में किसी को भी सर्दी खांसी होना आम बात है। यदि आप भी इस समस्या से गुजर रहे हैं तो जहाँ दिए गए नानी दादी के नुस्खे अपनाएं और अपनी खांसी को दूर भगाएं। नंबर 1 पर है गर्म पानी का सेवन। आपको सर्दी खांसी में राहत पहुंचाता है। जितना हो सके गर्म पानी पिए। दिन में 8 गिलास गर्म पानी जरूर पिए। आपके गले में जमा हुआ कफ खुलेगा और आपको राहत मिलेगी। सेकंड है हल्दी वाला दूध। जुकाम के लिए काफ़ी फायदेमंद होता है क्योंकि हल्दी में एंटीऑक्सीडेंट्स गुण पाए जाते हैं जो कीटाणुओं से हमारी रक्षा करते हैं। यदि इसका नियमित सोने से पहले सेवन किया जाए तो सर्दी खांसी की समस्या से निजात मिलता है। थर्ड है आधा चम्मच शहद में 1 चुटकी इलायची पाउडर और कुछ बूंदे नींबू के रस की डालिए। इस सिरप का दिन में 2 बार सेवन करें। आपको खांसी जुकाम से काफ़ी राहत मिलेगी। फोर्थ है अदरक, तुलसी, काली मिर्च के मसाले वाली चाय आपको ठंड से तो राहत दिलाएगी ही, साथ ही सर्दी जुकाम की समस्या को भी ठीक करेगी। फिफ्थ है आंवला। यह सेहत के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। इसमें प्रचुर मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है जो खून के संचार को बेहतर करता है और इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स भी होते हैं जो आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता को मजबूत करता है। अदरक बेहद लाभकारी होता है। यदि आप सर्दी खांसी से परेशान हैं तो आप अदरक के रस में तुलसी मिलाएं और इसका सेवन करें। आप चाहे तो इसमें शहद भी मिला सकती हैं। अलसी का सेवन भी आपको सर्दी जुकाम से दूर रखने में बहुत फायदेमंद होता है। इसका सेवन आप सुबह और शाम दोनों समय कर सकते हैं। अदरक और नमक को खाने से भी आपकी सर्दी गायब हो जाएगी। बस आपको अदरक को छोटे टुकड़े में काटना है और फिर इसमें नमक लगाकर इसका सेवन करना है। रोज सुबह आप लहसुन की कली का सेवन करें। ये आपके इम्यूनिटी सिस्टम को मजबूत बनाने के साथ साथ आपकी सर्दी खांसी को दूर रखेगा। अगर आपको बहुत ज़्यादा खांसी है तो आप भाप जरूर लें। अगर खांसी के साथ बलगम भी है तो आधा चम्मच काली मिर्च को देसी घी के साथ मिलाकर खाएं, आराम मिलेगा। आशा करती हूँ आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। धन्यवाद।